How was the experience? Walking experience. सांस फूली कई बार, सासुआ याद आ गई सांस. सांस फूल गई. इतना तो करना ही पड़ेगा, महाराष्ट्र में रहना है आपको. पुणे में वैसे व्यू अच्छा है व्यू. गाइस माहौल बन गया है, बॉन फायर हो रहा. गाइस हम लोग अब क्रिकेट खेल रहे हैं. क्रिकेट ये मेरे को भी एक बाल खेलना है. हे गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल. कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपको एक और नए व्लॉग में. व्लॉग की शुरुआत हम लोग नाश्ते से कर रहे हैं. आज देखते हैं क्या प्लान है. एक यहाँ पे फोर्ट है, सिंहगढ़ फोर्ट, वहाँ जाएंगे और फिर यही विला में बैठेंगे. दरवाज़ा खोल देता हूँ. विला में बैठेंगे और हम लोग ऐसी बातें करेंगे और फिर पत्ते खेलेंगे. सेम ओल्ड स्टफ. और आज नाश्ते में बना है महाराष्ट्रन पोहा. लेट्स सी. गाइस हम लोग आ गए हैं सिंहगढ़ फोर्ट. सिंहगढ़ पूरा वाह यार. वाह यार, ये सब हरा हो जाएगा ना अगर मानसून में. हैदराबाद से आया IT का आदमी आया था और यहाँ से उसने 50 अरे यार ये ले लो ना, क्या लेके नहीं रही. केरी अच्छा वो ले लेंगे बेरीज. गाइस बेर मिल गया देसी एकदम. व्यू वाह. केरी भी है, केरी. और क्या ले रहे गाइस? 50 स्टेप चढ़ के आया हूँ. अपन पहले बट आई एम श्योर 15 तो हैं. अपन पहले सेना में होते तो अपन तो पहुंच ही नहीं पाते ऊपर तक. अपन को मार देते सेना वाले खुद कि राशन तो तुम ही खा रहे. दुश्मन से पहले ये खत्म कर देंगे. हम स्पाई बनते हैं. मेरे पास तो लुक भी है बड़ा बहुत टाइम अपन बोलते कि आप ऊपर जाओ. गाइस फिजिकल में फेल हो गए सब. इसका पूछ रहा हूँ. हाँ अगर तुम सोच रहे हो उसके बाद तुमको फोर्ट दिखेगा. नहीं देखना हमको, बस पहुंचा दो. नहीं फोर्ट ला यहीं से चलेगा. शुरू हो गया किला, यही तो है. है तो बढ़िया है फोर्ट. हम चलते ही जा रहे, ख़त्म ही नहीं हो रहा. बहुत ही खतरनाक. सनसेट का हम लोग ट्राई कर रहे हैं. मेरे को लगता हो गया होगा. अच्छा सनसेट होने वाला है. How was the experience? Walking experience. सांस फूली कई बार, सासुआ याद आ गई सांस. सांस फूल गई. अपना ये तो इतना तो करना ही पड़ेगा, महाराष्ट्र में रहना है आपको. पुणे में वैसे व्यू अच्छा है व्यू. पांडे कंप्लेंट क्या है बता. कोई कंप्लेंट. पांडे सही बोलता है यार. बेसिक ह्यूमन राइट्स है. बेसिक ह्यूमन नीड्स. ये 2 टाइम की रोटी तो खिलाओ यार. सुबह मिसल पाओ, फिर वड़ा पाव. तो जब इससे खाने का पूछते हैं तो ये नाटक करता है कि मैं ठंडा खाता हूँ, गरम खाता हूँ. क्या अंडा खाता हूँ? ठंडा खाता हूँ, गरम खाता हूँ. नखरे तो इतने हैं. अंडा खाने का मत बता, घर पर देखते उसकी भी. सिर्फ ऑमलेट का बता. मसाला नॉनवेज का तो बिल्कुल बता. अंडा नॉनवेज में नहीं आता. तो ये इधर क्या शिकार ढूंढ रहा है? कैसे फड़फड़ा के फोकस कर रहा है. हाँ तुमने, अरे पांडे वो खाया कि नहीं तूने? मटके का दही यहाँ का फेमस अरे है यार उसने बोला है अभी खाएंगे. आज फोटो सेशन हो गया. बहुत सारे फोटो ले लिए बढ़िया व्यू के साथ. ये देख वो शिकार वाला. यार ये तो बहुत ही कब से उड़ रहा है यार. ये फैल्कन, बाज, चील जो भी है ये. चले अब, नहीं तो उतरते उतरते अंधेरा हो जाएगा. फिर ये पाव खिला देंगे अपने को. पाव में लोग गरम इससे चाटे ही जाते. ठंडे पाव में लो गरम चीज. हर चीज में पाव. मधुर. और इंडिया में मधुर में वो मधुरी ले. हाँ मधुरी ले. गाइस माहौल बन गया है, बॉन फायर हो रहा. और
ऐसा नहीं कि गर्मी अच्छा खासा थोड़ा सा ठंडा ठंडा हो रहा है। अब थोड़ा यहाँ बैठेंगे और बढ़िया बैठ के बातें करेंगे। ये तो 1 घंटे तक कुछ नहीं का तो भी आग लग जाएगी इसमें। नहीं ये देख अब बोल। अरे हाँ चलो आग तो सौरभ तो बात करना, आग लग जाएगी। एक बार ये कोहली इज द फर्स्ट बैट्समैन ऑफ लाइफ टाइम। लग गई साजन साजन मेरे साजन। भाई हम लोग रील बनाने का सोच रहे हैं, जो वायरल रील्स होती है ना, है ना ये तो लकड़ी है ना, कुछ आइडिया आए हम देखते हैं। वो लकड़ी अपन हमारे इंस्टाग्राम चैनल में टैग कर दूंगा, उसको फॉलो कर लेना। ऐसा कुछ कर सौरभ तेरी फिर से पत्ते खेल रहे हैं। पिछले व्लॉग में जो हमने बोला था, प्रेडिक्ट किया था, कितने जीता? मैं 3000 जीता। हमारा कल कितना आ रहा था? 1750 प्लस में। कल भी आ रहा था गाइस और आज भी। कल तो प्लस में था तो ओवरऑल कितना हो गया राहुल? प्लस माइनस 10,000 रुपये। प्लस 1000। 800 रुपए दे के उठा था मैं और आज भी। हाँ हाउ मच? आज कितने बताया? 1700 समथिंग माइनस 1700 प्लस 800 1600 रुपए। ऋषि माइनस है सबसे ज्यादा ट्रिप। कल आज 1850 नहीं 1650 की तो पूरा मैं ज्यादा उसको दिलसन तू तो प्लस में। 960 1960 960 तो कभी बता दो आ रहा पांडे प्लस 450 ट्रिप प्लस 450 और उसकी साक्षी की लिपस्टिक हटा के माइनस कर ली थी ना पूरी। चल पांडे ने जीता तो कितना अच्छा आदमी, अपने वाइफ को बोला जाओ शॉपिंग करके आओ। तो मैं जीता सबसे ज्यादा मतलब। यस लेकिन वीडियो मेरा बन रहा गाइस मैं कल भी जीता, आज भी जीता। गुड डे टू मी। गाइस हम लोग अब क्रिकेट खेल रहे हैं। क्रिकेट ये मेरे को भी एक बाल खेलना है। ऐसा कुछ रखो कि और इजीली आउट भी हो सके यार। हाँ हाँ हम तो आराम से हो जाएंगे। वेदर इज गुड। Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to try. Just when the bullets fly, I'm the last one to die. एक मैच हम जीत चुके हैं, नेक्स्ट मैच है। टाइम फॉर लैप्स। गाइस मज़ा आ गया यार। सिर्फ क्रिकेट बचा था इस ट्रिप पे, वो भी हो गया। बहुत सारे मैच खेल लिए हमने। पांडे अभी थोड़ा कमजोर है। गाइस फाइनली विला को बाय बोलने का टाइम हो गया है। सारे बाय बोल दो। बहुत मज़ा आया। थैंक्स टू डेल्सन, राहुल, ऋषि फॉर अरेंजिंग दिस। नहीं यार मज़ा आया। मेड लॉट ऑफ मेमोरीज। अब हमारा जाने का टाइम हो गया है। बचपन की यादें भी ताज़ा कर ली हमने सबने खेल के, और एंड में ये हुआ कि दोनों टीम ड्रॉ हो गई। तो बहुत मज़ा आया। घर जा रहे, और विला वालों ने हमको एक्स्ट्रा टाइम भी दे दिया था, तो ये भी अच्छा बढ़िया था। वो मज़ा आया। और उसमें दोनों दिन हमने क्रिकेट पानी ठंडा सादा प्लीज सादा है। गाइस हम लोग वो वाले लोकेशन पे आए, क्या नाम है उसको, जो पहले भी हमने दिखाया था। बहुत अच्छी जगह लगी मेरे को, और यहाँ की भेल बहुत अच्छी लगी मुझे। बहुत जोरदार भेल, सबसे गुड माहौल है। में क्या है ना,
तू मजा तो लेके चप्पल नहीं। तो गाइस इस जगह को बाय बोलने का टाइम आ गया है। गाइस हम लोग आए हैं वरांदा करके, अच्छी जगह है, ऑथेंटिक खाने, ऑथेंटिक महाराष्ट्रियन फूड रेडी गाइस, ऑथेंटिक महाराष्ट्रियन फूड, पैनकेक्स, डोसास, आलू पराठा, सो ऑथेंटिक। बताओ तो रूल क्या है यहाँ पर? एक्चुअली क्या वो 3 बजे से पहले, 3 बजे बाद कुछ नहीं मिलता, ये सब मिलता, तो हम लोग लेट हो गए। ये बट अच्छा था, पैनकेक अच्छा था, आलू पराठा अच्छा था। पुणे में 3 से 5 ऑथेंटिक कुछ नहीं मिलता। 5 से 7 सोने का टाइम। IT कंपनी वाले भी सर अब 3 से 5 इनको ब्रेक देते हैं। बट अच्छा है, सांभर भी अच्छा है। वेरी नाइस। गाइस खाना हो गया है, अब हम लोग को कुछ यहाँ की जो स्पेशल मिठाइयाँ हैं और एक भाकरवाड़ी बहुत अच्छी है, वो सब लेके हम हमारे घर चले जाएंगे। आई एम मिसिंग माई वाइफ सो मच। इतने दिन उसके बिना बहुत ज़्यादा दुखी रहे मेरे, सॉरी दुखी नहीं, बहुत मिस किया। गाइस हम लोग मिठाई खाने रुके हैं और पांडे 1 घंटा दूर है, एक दुकान पे रोका है, इसको मिठाई की क्रेविंग हो रही थी। इतना जमीन से जुड़ा है, मतलब आप सोच सकते हैं कि चलो आज कहीं हम जाते, कहाँ जाते मिठाई खाने, और यहाँ पे जिलाटू भी है। मतलब मिठाई ज़्यादातर अपन लोग ऐसा होता है कि कोई आया है, कोई ओकेजन है। और क्या यार, मेरे को भी श्रीखंड मिल गई है तो मैंने भी पैक करा लिया। श्रीखंड इज़ माय फेवरेट। अरे तूने और दूसरी मिठाई क्यों नहीं ली? नहीं यार, मैंने खा के देखी, मज़ा नहीं आया, दूध वाली मिठाई की समझ आई। रतलाम वाला टेस्ट नहीं मिला, पर श्रीखंड तो अच्छा था। बस बाय बोलने का टाइम आ गया है, ऋषि जा रहा है अपने घर, हम सब आप आराम करेंगे। तुमसे तो आऊंगा मैं मिलने, कल आऊंगा। कल आएगा ना, बुलाना भी बुलाऊंगा अभी। अभी नहीं चल यार, फिर ऋषि का घर मिस हो गया ना पांडे। अरे यार खाने को मना नहीं करते यार पांडे। ले अरे सेट गरम बन के एकदम निकले, तुम्हारा टाइम हो गया निकलने का। अरे मैं मना ही नहीं करता बिल्कुल, अच्छी दिख रही है, मैं बिल्कुल मना नहीं करता। ले खा। तुमको आदत पता है ना मेरी गाइस। गाइस हम इस लिफ्ट में घुसे तो पांडे से गलती से देखो, पांडे के पुट्ठे से सब टच हो गया, तो अभी कहाँ तक जाएंगे, हम उतर ही गए। ये डैमेज वही सरकमफ्रेंस बड़ा है हमारा। पांडे का जाना हो गया है। वन एलिमिनेशन। अरे पांडे 6 to 9 to ऑटो था से। तो गाइस फाइनली ट्रिप हमारी ख़त्म हो चुकी है। सौरभ जा रहा है, डेल्सन भी चला जाएगा घर, ऋषि भी घर चला जाएगा। पांडे तेरे लिए भेज रहे हैं ये। वो डेल्सन हमारे लिए लेके आया। ऋषि से तो मिलना हो जाएगा दिवाली पे, बट ये गुड़गांव का हो गया, इसने डॉक्यूमेंट भी गुड़गांव के करा लिए। तूने भी पुणे के करा लिए डॉक्यूमेंट्स? पासपोर्ट ओनली। पासपोर्ट हो गया चेंज? तो इनसे मिलना बहुत मुश्किल पड़ जाता है। या तो डेल्सन की शादी, उप्स आई फॉरगॉट कंप्लीटली, बिफोर जुलाई, गॉड प्लीज मेक इट हैपन।